क्या आप लोग जानते हैं दुनिया की सबसे बड़ी पक्षी की मूर्ति कहाँ है? तो बता दूं, ये मूर्ति भारत के केरला शहर में है, जो देखने में बहुत ही शानदार है। ये मूर्ति 70 फीट लंबी और 200 फीट ऊंची है। इसे बनाने में करीबन 10 साल लगे थे और इसकी टोटल कॉस्ट आई थी 100 करोड़। इसे रामायण को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। जैसे रामायण में रावण ने जटायु का एक पंख काट दिया था, वैसे ही स्टैचू का भी एक पंख कटा हुआ है और कहा जाता है कि ये उसी पहाड़ के ऊपर बनाया गया है जहाँ जटायु घायल होने के बाद गिरे थे। तो दोस्तों, अगर आप अगली बार केरला जाएं तो इस स्टैचू को देखना ना भूलें और ऐसे ही और भी अमेजिंग फैक्ट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।